Good morning, my dear students. How are you all today? I hope you all are fine and staying healthy at home. Students, today we will discuss exercise 4.8 and exercise 4.9. In exercise 4.8, we will see some facts about subtraction. In exercise 4.9, we will see addition and subtraction of some numbers. So, we will start from facts of subtraction. There are some facts about subtraction. We have to remember it. First one is, when we subtract 0 from any given number, we get the number itself. जब हम किसी number में से 0 deduct करते हैं, तो answer हमें number ही मिलता है. यानि कि 0 क्या होता है? Nil होता है, जिसकी कोई value नहीं होती है. जब आप किसी number में से 0 minus करोगे, यानि कि आप कुछ भी minus नहीं कर रहे हो, तो आपको क्या मिलता है as a result? Number itself. It is a first fact of subtraction. Second is, when you subtract 1 from a given number, you get its predecessor. जब आप किसी number में से 1 less करते हो, तो आपको क्या मिलता है? Predecessor. हमने अपने chapter number 1 में भी ये पढ़ा था. हमें predecessor कब मिलता है? जब हम given number में से 1 less करते हैं, और successor के लिए हम given number में 1 add करते हैं. तो जब हम given number में से 1 minus करेंगे, तो we get its predecessor. That is 1518. Number is 1519. और जब हमने 1 माइनस किया इसमें से, हमें क्या मिला? 1518. Third fact is, when we subtract any number from the given number, the same number, we get 0 as a result. That means, अगर आप किसी number में से same number को deduct करते हैं, ये minus करते हैं, ये subtract करते हैं, answer will be 0. अब 1 में से 1 ही less कर दोगे, तो क्या मिलेगा आपको? 0. Similarly, ये जो 4 digit यहाँ number है, 7386, इसमें से मैं यही 4 digit number 7386 को अगर less ही कर दूंगी, that means मेरे पास कुछ amount है, उसमें से मैं same amount किसी को दे दूं, यानि कि मैं पूरी की पूरी amount किसी को दे दूं, तो मेरे पास क्या बचेगा? 0. मेरे पास तो कुछ भी नहीं बचेगा. So, it is the third fact of subtraction. These are some facts of subtraction and your exercise 4.8 is just based on these facts. So, do this exercise in your book only. Now, next exercise is exercise 4.9. In exercise 4.9, we have to see in one question, we have to do two operations like addition and subtraction. Exercise 4.9. We will see an example here. यहाँ आपको 4 को digit के number दिए हुए हैं और same question में आपको addition भी करना है और subtraction भी करना है. So we will see कि हमें पहले क्या करना है. पहले हम addition करेंगे या subtraction करेंगे. Let us take an example here. Here I am taking 4 digit number 7830 plus 8596 minus 3051. जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ मैं 3 numbers लिए हैं 4 digit के और 2 numbers के बीच में addition का sign है और last के जो 2 numbers हैं उनके बीच में negative sign है, minus का sign है. पहले हम इन दोनों number को add करेंगे. We will go by sequence wise. हम पहले दो number को add करेंगे और इनके addition पर जो sum आएगा, जो result आएगा, उसमें से हम 3051 को less करेंगे. So let us start this question. Firstly, write the place value. Here are 4 digits. So we will write 4 place values. 1, 10, 100 and 1000. 7830 में मुझे add करना है 8596. Addition तो हमें आता ही है. सब बच्चों को आता है addition. Addition कैसे करते हैं? सबसे पहले हम 1 digit को add करेंगे. 1 place value पर 0 और 6 है. 0 plus 6, it is 6. 3 plus 9, 12. 12 का 2 यहाँ और 1 लग जाएगा आपका carry. 8 plus 1, it is 9. 9 plus 5, 14. 14 का 4 यहाँ, 1 आपका लग जाएगा carry again. 8 plus 7, it's 15. 15 plus 1, it is 16. So answer is 16,426. When we add two numbers, we get 16,426. Now what we have to do? अब क्या करना है हमें? अब हमें इस sum में से जो last number हमें दिया हुआ है इसे minus करना है.
क्योंकि एडिशन के बाद आपके पास कौन सा साइन है, सब्स्ट्रैक्शन का। अब जो सम आया है उसमें से सब्ट्रैक्ट करना है 3051। हियर यू कैन सी फाइव डिजिट्स आर हियर, सो वी विल राइट हियर फाइव प्लेस वैल्यू, वन, टेन, हंड्रेड, थाउजेंड एंड टेन थाउजेंड। सबसे पहले हम ये नंबर लिखेंगे, वन सिक्स फोर टू सिक्स, इसमें से हमें क्या लेस करना है, थ्री जीरो फाइव वन। सब्ट्रैक्ट, सिक्स में से वन गया इट्स फाइव, टू में से फाइव इट इज नॉट पॉसिबल, टेक वन कैरी फ्रॉम हियर थ्री इट विल बिकम ट्वेल्व, ट्वेल्व में से फाइव गया सेवन, थ्री में से जीरो गया थ्री, सिक्स में से थ्री लेस किया थ्री एंड वन का वन, आंसर इज 13,375। सो स्टूडेंट्स एज यू कैन सी इट इज वेरी इजी कंसेप्ट, फर्स्टली यू हैव टू एड टू नंबर्स, देन यू हैव टू सब्ट्रैक्ट द थर्ड नंबर फ्रॉम द सम ऑफ द गिवन नंबर्स। स्टूडेंट्स डू दिस एक्सरसाइज 4.9 इन योर नोटबुक ओनली, बिकॉज यू हैव टू डू दीज सम्स इन योर होमवर्क नोटबुक। स्टूडेंट्स टूडे वी विल डिस्कस एक्सरसाइज 4.10 क्वेश्चन नंबर 1 to 5, दीज आर स्टेटमेंट सम्स, सो लेट्स स्टार्ट टू सॉल्व इट। क्वेश्चन नंबर 1 ऑफ एक्सरसाइज 4.10 इज देर आर 7,654 ट्रीज इन एन ऑर्किड, एक ऑर्किड में टोटल 7,654 ट्रीज है, ऑफ दीज 1,515 आर एप्पल ट्रीज, जिनमें से 1,550 एप्पल ट्रीज है एंड 2,599 आर मैंगो ट्रीज, और मैंगो ट्रीज के कितने नंबर है, कितनी संख्या है, 2,599। वॉट इज द नंबर ऑफ द अदर फ्रूट ट्रीज इन द ऑर्किड, आपको बताने हैं एप्पल और मैंगोज के अलावा जो अदर फ्रूट ट्रीज हैं, अदर फ्रूट ट्रीज की जो नंबर है वो कितनी है ऑर्किड में। सो लेट्स डू द सॉल्यूशन ऑफ दिस क्वेश्चन, एज द सॉल्यूशन ऑफ आवर क्वेश्चन नंबर 1, नंबर ऑफ ट्रीज इन एन ऑर्किड, ऑर्किड में जो टोटल नंबर ऑफ ट्रीज थे वो कितने थे, 7,654। नंबर ऑफ एप्पल ट्रीज, एप्पल ट्रीज की संख्या कितनी थी, 1,515। टोटल नंबर ऑफ मैंगो ट्रीज कितने थे, 2,599। सो हमें बताना है नंबर ऑफ अदर फ्रूट ट्रीज, मतलब मैंगो और एप्पल के अलावा और कितने फ्रूट ट्रीज ऑर्किड में मौजूद है। तो हम क्या करेंगे, पहले एप्पल और मैंगो ट्रीज की नंबर्स को एड कर लेंगे, सो वी विल एड हियर 1515 एंड 2599, 5 प्लस 9 14, 14 का 4 1 कैरी, 9 प्लस 1 10 प्लस 1 11 अगेन 1 कैरी, 5 5 10 प्लस 1 11 अगेन 1 कैरी, 2 1 3 4 4,114। टोटल नंबर ऑफ ट्रीज ऑफ मैंगो और एप्पल, एप्पल और मैंगो ट्रीज की जो टोटल संख्या है नंबर्स है वो कितना है, 4,114। और जो अदर फ्रूट्स हैं उनकी हम कैसे निकालेंगे, तो हमें टोटल पता है ऑर्किड में कितने ट्रीज हैं, 7,654, और एप्पल और मैंगो को ऐड करने पर हम दोनों की आ गई है 4,114। तो टोटल में से हम सिर्फ एप्पल और मैंगो ट्रीज की संख्या को लेस कर देंगे, नंबर्स को लेस कर देंगे, 4 माइनस 4 0, 5 माइनस 1 4, 6 माइनस 1 5 एंड 7 माइनस 4 3। सो टोटल नंबर ऑफ ट्रीज ऑफ अदर फ्रूट ट्रीज इन एन ऑर्किड आर 3,540। लेट्स डू द अनदर क्वेश्चन नाउ, आवर क्वेश्चन नंबर 4 इज फ्रॉम द ग्रेटेस्ट 4 डिजिट नंबर सब्ट्रैक्ट द सम ऑफ द ग्रेटेस्ट एंड स्मॉलेस्ट 3 डिजिट नंबर, हमें जो सबसे बड़ा 4 डिजिट नंबर होता है, विच इज द 4 डिजिट नंबर, ग्रेटेस्ट 4 डिजिट नंबर, यस इट इज 9,999। हमें उसमें से सब्ट्रैक्ट करना है द सम ऑफ द ग्रेटेस्ट एंड स्मॉलेस्ट 3 डिजिट नंबर, ग्रेटेस्ट 3 डिजिट नंबर होगी 999 एंड द स्मॉलेस्ट 3 डिजिट नंबर इज 100। वी ऑलवेज नो व्हेन वी हैव टू मेक द ग्रेटेस्ट नंबर, वी ऑलवेज मेक इट बाय द ग्रेटेस्ट डिजिट्स लाइक 9, 9, 9, 8, 7 एंड वी ऑलवेज मेक द स्मॉलर नंबर विद द स्मॉलेस्ट डिजिट लाइक 0 एंड 1। जब हम छोटे नंबर्स बनाते हैं तो हम 1 और 0 से बनाते हैं, और हम जब बड़े नंबर बनाते हैं, ग्रेटेस्ट नंबर्स बनाते हैं, तो हम 9 नंबर से डिजिट से बनाते हैं। सो स्मॉलेस्ट 3 डिजिट नंबर इज 100, 100 इट इज द फर्स्ट 3 डिजिट नंबर एंड द ग्रेटेस्ट 3 डिजिट नंबर इज 999, इट इज द लास्ट 3 डिजिट नंबर, क्योंकि 999 के बाद क्या जाता है हमारा 1000। सो लेट डू दिस सॉल्यूशन दिस क्वेश्चन नाउ, वी विल डू द सॉल्यूशन ऑफ क्वेश्चन नंबर 4 हियर।
The greatest four digit number, I have told you, what is the greatest four digit number? It is 9999. The greatest three digit number, सबसे बड़ा three digit number, जिसके बाद just plus one करते ही आपका four digit number आ जाता है, वो है 999. It is the last three digit number, so it will be the greatest three digit number. The smallest three digit number, जो सबसे पहला three digit number होता है आपका, इससे पहले आपका two digit number होता है, 100 से पहले क्या होता है? 99. क्या प्रेडेसेसर होता है 100 का? 99. इट इज अ टू डिजिट नंबर 99. सो इट इज अ फर्स्ट थ्री डिजिट नंबर एंड इट इज कॉल्ड द स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर 100. नाउ सम ऑफ दीज टू नंबर्स, अब हम इन दोनों का सम करेंगे, ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर और स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर. 9 + 0 9 9 + 0 9 9 + 1 10. आंसर इज 1099. इन दोनों का जब हमने सम किया, ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर का, हमारा आंसर आया 1099. अब हमें क्या करना है, हमें डिफरेंस निकालना है इस ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर का और इन दोनों थ्री डिजिट नंबर्स के सम का. तो डिफरेंस ऑफ ग्रेटेस्ट फोर डिजिट एंड सम ऑफ ग्रेटेस्ट एंड स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर्स, डिफरेंस ऑफ ग्रेटेस्ट फोर डिजिट एंड सम ऑफ ग्रेटेस्ट एंड स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर्स इज, हमने पहले ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर लिख दिया 9999 और इसके बाद इन दोनों का सम लिखा डिजिट का, स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर्स का, ये लिख दिया. अब हमें इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे. 9 में से 9 लेस किया 0, 9 में से 9 0, 9 में से 0 लेस किया 9 एंड 9 में से 1 लेस किया 8. सो आंसर इज 8900. स्टूडेंट्स, आई थिंक यू ऑल आर डूइंग वेल इन दिस एक्सरसाइज. सो आर क्वेश्चन नंबर 6 इज, क्वेश्चन नंबर 6 इज, अ मैन अर्न्ड अ टोटल ऑफ रूपीज 9220 अ मंथ. एक आदमी ने मंथली 9220 इनकम कमाया है. ही स्पेंड रूपीज 2758 ऑन हाउस रेंट. घर के किराए पर उसने कितना खर्च किया है? 2758 रूपीज एंड रूपीज 3498 ऑन फूड और 3498 उसने खाने पर खर्च किया है. हाउ मच मनी वॉज लेफ्ट हिम. उसकी इनकम 9220 है, उसने घर के किराए पर 2758 खर्चा किया है, फूड पर उसने 3498 खर्चा किया है, तो इतना खर्चा करने के बाद उसकी कितनी सैलरी बचती है, हमें ये फाइंड आउट करना है. लेट्स डू द सॉल्यूशन ऑफ दिस क्वेश्चन. नाउ द सॉल्यूशन ऑफ क्वेश्चन नंबर 6 इज, मंथली इनकम ऑफ अ मैन. एक मैन की मंथली इनकम कितनी थी? 9220. He spent on house rent. उसने घर के किराए पर कितना खर्च किया? 2758. He spent on food. उसने खाने पर कितना खर्चा किया? 3498. Total he spent. उसने टोटल खर्चा कितना किया? तो हम इन दोनों अमाउंट्स को एड करेंगे. 1 से इसे स्टार करेंगे. 8 + 8 इट इज 16. 9 + 5 14 + 1 15. 7 + 1 8 8 + 4 12 3 + 2 5 + 1 6. टोटल उसने खर्चा किया 6256 का. मनी वॉज लेफ्ट विद हिम. अब उसके पास कितने मनी बचा है, क्या बचा है उसके पास इनकम में से, तो हम उसकी टोटल इनकम में से ये जो खर्चा हुआ है इसको लेस कर देंगे. 6256. हम उसके टोटल इनकम में से टोटल स्पेंट को, खर्चे को, एक्सपेंस को माइनस कर देंगे. 0 में से 6 नहीं होगा डिडक्ट, इधर से कैरी लिया ये 1 रह गया, ये बन गया 10. 10 में से 6 गया इट्स 4. 1 में से 5 नहीं जाएगा, अगेन यहाँ से कैरी लिया ये रह गया 1, ये बन गया 11. 11 में से 5 गए इट्स 6. 1 में से अगेन 2 कैंसिल नहीं होगा, इसमें से एक कैरी लिया बच गया 11. 11 में से 2 गए इट्स 9. 8 में से 6 गए 2. So the money left with him is 2964. Let's do another question. Here is our question number 8. Question number 8 is, from the sum of the greatest and smallest three digit numbers, subtract the smallest four digit number. हमें three digit greatest और smallest number देखना है, फिर उनका sum करना है और उसके बाद उसे subtract करना है स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर को उसके अंदर से. सम में से हमें फोर डिजिट स्मॉलेस्ट नंबर को सब्ट्रैक्ट करना है.
So let's do the solution of this question. Here is the solution of question number 8. Students, you already know the greatest 3-digit number. Greatest number kinse banta hai? 9-digit se. Aur greatest 3-digit number kya hoga? 999. Greatest 3-digit number is 999. The smallest 3-digit number, smallest number banta hai 1 aur 0 se. तो स्मॉलेस्ट 3-डिजिट नंबर हो गया जो सबसे पहला 3-डिजिट नंबर होता है वो क्या होता है 100. सम ऑफ दीज टू नंबर्स. अब हमें क्या करना है इन दोनों का सम करना है. 9 प्लस 0 इट्स 9, 9 प्लस 0 इट्स 9, 9 प्लस 1 इट्स 10. सम ऑफ दीज टू नंबर्स इज 1099. द स्मॉलेस्ट 4-डिजिट नंबर. अगेन जो स्मॉलेस्ट नंबर होता है वो 1 और 0 से बनता है. यहाँ 4-डिजिट की कह रहा है तो हमें 1000 लिखना है. यहाँ डिफरेंस ऑफ दीज नंबर, हमें अब इस नंबर और इस नंबर का डिफरेंस निकालना है. दैट मीन्स हमें सब्ट्रैक्ट करना है. तो हम सम में से 1099 में से इस 1000 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे. डिफरेंस निकालेंगे दोनों नंबर्स का. लेट्स सब्ट्रैक्ट इट. 9 में से 0 इट्स 9, 9 में से 0 इट्स 9, एंड 0 में से 0 0, 1 में से 0. आंसर इज 99. सो द डिफरेंस ऑफ the sum of smallest 3-digit number and greatest 3-digit number and the smallest 4-digit number, इन दोनों का जो difference आएगा वो क्या आएगा आपका 99. Now you will do formative assessment in your book only. Students, do practice of these sums at your home and do studies well. Till then, take care and bye bye.